गाइस, तो ये देखिए होंडा का शाइन गाड़ी है जो कि तकरीबन 6 महीने से पड़ा हुआ था। एफआई है जो कि शोरूम भी ले गए, ठीक नहीं हुआ। फिर हम यहाँ लेकर आए बलिया, जो कि स्टेशन से तकरीबन 24-25 मीटर दूर पर है, वो मोटो स्पेयर। और यहाँ लेकर आए, ये हमारे मिस्त्री है जो कि बिकी भाई, जिन्होंने इस गाड़ी को ठीक कर दिए अपना मॉडल बना के कार्बेटर वाला। तो ये देखिए अभी मेरा गाड़ी स्टार्ट हो रहा, और ये देखिए इसमें देख लीजिए सारा चीज काम कर रहा है। ये देखिए, तो देख सकते हैं आप, ये देखिए गाड़ी अच्छे तरह से काम कर रहा है। देख सकते हैं आप। और ये इसमें कार्बेटर लगा हुआ है, ये देखिए कार्बेटर। और ये हमारे मिस्त्री है जो कि बताएंगे इसमें क्या दिक्कत है। इसमें लगा हुआ था टैंकी का मीटर हुआ पंप, इसको निकाल दिए। कार्बोरेटर हमने चेक किया है, और ये ये खराब बोला था, ये खराब बोला था, ये खराब बोला था। ये सब मैंने क्या किया, ये सब वर्जन को ही हटा दिया और कार्बोरेटर मोटर इसको बना दिया। अगर आपको बनाना होगा तो आपको मोटो स्पेस आइए, मोटो स्पेयर है।